बोल। हेलो गाइस, आज मेरे पास है जंबो पेंसिल बॉक्स और मैं अभी दिखाने वाले। और फिर इस 1.5 मिलियन की कंपास है जंबो पेंसिल बॉक्स। हमारा डिवीजन है सेकंड में जाता हूँ, सेकंड में हूँ। और इधर पेंसिल रख सकते हैं, इधर शॉर्पनर का सब है। ये थोड़ा ये निकला और ये बहुत सीधा ये बंद है। और ये तो ऐसे चालू है, ये देखो। और इसको बंद करके हमने इधर रबर रखा है। अभी हम लोग इसको बंद कर देंगे। और पीछे वाला हाँ, अभी ये बोती, ये कंपास, इधर टेबल से, इधर नेम लिखने वाले, इधर सीक्रेट जाता है। और आज की वीडियो बस इतनी। अभी मैं जा रहा हूँ, बाय।